सो रैम तो आ गया है, अभी लगाना है इसको। तो what I am going to do is I am going to just open up my battery. Okay, so this is the battery. After that what I am going to do is there are two screws here and I'm going to open them. Okay, यहाँ पे दो स्क्रूज हैं, इन दोनों को खोलना है। ठीक है, इन लोगों को क्या करना पड़ेगा, बाद क्या करना है बहुत ध्यान से देखिएगा। उसके बाद हम लोगों को ये Lenovo G510 का है। ठीक है, मेरे लैपटॉप का जो वर्जन है उसका है, दूसरे लैपटॉप्स का मेरे को पता नहीं है। ऐसे इसको ऐसे स्लाइड करना है। ठीक है, इसको ऐसे स्लाइड करने से पूरा का पूरा ओपन हो जाता है। ठीक है, तो ये है गाइस पूरा का पूरा लैपटॉप। तो अभी क्या करना है, तो अभी मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वाला पार्ट जो है इसको ये हार्ड ड्राइव है, जो हार्ड डिस्क है मेरा वाला। एक्चुअली ये SSD है, अभी तो गरम है ये, पता नहीं क्यों SSD है। और ये वाला है आपका वाईफाई का ड्राइवर, ये है फैंस, ये है आप लोगों का CD ड्राइव, ये वाला होता है CMOS एंड दिस इज़ द पार्ट ऑफ द रैम। ओके, तो अगर आपको लैपटॉप का अगर हार्ड डिस्क अगर अपडेट करवाना है, जैसे मैंने करवाया अपना, ये SSD है, पहले SSD नहीं था, HDD था 500 GB का, तो अभी SSD है 240 GB का। तो क्या करना है, इसको स्क्रूज ओपन करना है, ये वाला ओपन होगा, फिर यहाँ पे 4 स्क्रूज है वो वाले खोलने पड़ेंगे। उसके बाद आपको जो हार्ड डिस्क आएगा उस केस में फिट करना है, फिर ये केस लगाना है, बस इतना ही है, एकदम सिंपल है। और ये वाला है CMOS, ये मैं ऐसे बता रहा हूँ, अगर कोई आपका लैपटॉप का Lenovo G510 है तो आप आराम से अपना चेंज करते हैं। बहुत इजी इंटरफेस है दूसरे लैपटॉप्स के हिसाब से, तो इट्स रियली वेरी इजी। फैन में बहुत सारे मतलब बहुत पुराना लैपटॉप है मेरा, 5.5 साल हो चुका है ये लैपटॉप खरीदे हुए, तो इसीलिए ऐसा गंदा है अभी। और ये वाला है वाईफाई का ड्राइवर, और ये बाकी की सारी सर्किट्स पूरी तरह होती है। ये वाला भी खोल सकते हैं हम लोग, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैं आज अभी रैम के बारे में सिर्फ बात करूँगा। ठीक है, ऑलरेडी यहाँ पे एक रैम लगा हुआ है। ठीक है, अगर आप लोगों को पता नहीं है कि रैम कैसे ओपन करना है, मैं आप लोगों को बता दूँ, ये ऐसे पकड़ के ऐसे खोलने से रैम आ जाता है। ठीक है, ये देखो रैम आ गया। ठीक है, दिस इज द रैम व्हिच आई एम हैविंग। ये 4 GB का है रैम, और इसको लगाते कैसे हैं, इसको ऐसे लगाते हैं, ऐसे पकड़ के बस। बस ऐसे इसको दबाना है, ये लग जाएगा। ठीक है, अभी हम लोग अपना नया रैम लेते हैं। ये जो रैम है सेकंड स्लॉट है मेरा अभी, तो स्लॉट अगर 2 है तो मैं ऐसे लगा सकता हूँ, ऐसे पकड़ के बस आपको प्रेस करना है और कुछ नहीं। बस लग गया रैम। ठीक है गाइस, तो ये वाला नीचे का जो रैम है ये 4 GB का है, और ये वाला जो है ये 8 GB का है। अभी टोटल 12 GB है, बस इतना ही है और कुछ नहीं है, बस सिंपल है। आप लोगों को बस प्रेस करके लगाना है। मेरे यहाँ पे 2 स्लॉट है, इसलिए मैंने दोनों स्लॉट्स में अभी लगा दिए हैं। ठीक है, मेरा वाला जो लैपटॉप है उसके मतलब जो प्रोडक्ट का जो डाटा शीट होता है उसमें जाके मैंने देखा कि 16 GB का एक्सटेंडेड 16 GB तक कर सकते हैं, तो मैंने सोचा ठीक है 8 GB का खरीद लेते हैं, उसके बाद 12 GB हो जाएगा टोटल। तो नाउ आई एम हैविंग 12 GB रैम इन माई लैपटॉप। Now in this way you can upgrade your RAM in Lenovo G510 laptop. Okay, so this is the basic thing. Okay, in
near future I would tell you how to upgrade your hard disk. Okay, so this much for today guys and see you on the next video. और कुछ नहीं है, बस इतना ही था, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, फिर से ये वाला जो स्क्रूज है इनको लगा देंगे और बात ख़त्म, और कुछ नहीं है। चलो इनको लगाते हैं फिर। उसके बाद क्या करना है गाइस, उसके बाद आप लोगों को बैटरी लगाना है, फिर से ऐसे लगेगा, इसको लॉक कर दो यहाँ पे, बस बात खत्म। ये वाला लॉक है, ये वाला लॉक नहीं होता, ये वाला मतलब स्प्रिंग है यहाँ पे, लेकिन ये वाला लॉक है। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, यहाँ पे लॉक अनलॉक का दिखेगा शायद आप लोगों को, यहाँ पे लॉक अनलॉक का दिया हुआ है सिंबल्स, तो इस तरफ लॉक होता है, ठीक है। उसके बाद अभी हम लोग लैपटॉप को ऑन करके देखते हैं ये आखिर में ये कैसा दिख रहा है, ठीक है।